हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग सभी। मैं आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए प्लीज़ इसे लाइक करना ना भूलें। आप लोगों को पता ही होगा कि बारिश कितनी ज़्यादा हो रही है। बरसात का तो ये टाइम है, तो बरसात का होना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन बरसात के टाइम खांसी जुकाम की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, जिसके लिए हमें बहुत सारे प्रिकॉशन लेने होंगे। हमें बरसात में घर से बाहर नहीं निकलना है, बरसात में भीगना नहीं है, बरसात में नहाना नहीं है। अगर बरसात के टाइम हमें घर से बाहर जाना है, कोई इमरजेंसी आ गई है, तो इसके लिए हम छाता बरसाती का यूज़ करेंगे। और मैं आपके लिए एक रेमेडी लेके आई हूँ। ये रेमेडी आप 3 साल के बच्चे से लेके बड़े को, बुजुर्ग को, सभी को दे सकते हैं। मैं ये रेमेडी आपको बनाना बताती हूँ, किस तरीके से हमें ये रेमेडी बनानी है और किस मात्रा में बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्ग को देनी है। 20 से 25 लौंग लिए। इसमें से मुझे फूल वाली लौंगों को यूज़ करना है। बिना फूल की लौंग हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है। जैसे कि इस तरह की लौंग बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है। 20 से 25 काली मिर्च ली है। ये सेंधा नमक लिया है बर्थ वाला। ये हल्दी पाउडर लिया है। शहद लिया है। ये देसी शहद मैं यूज़ कर ली हूँ। ये अदरक है। अदरक का हमें रस निकालना है। लौंग और काली मिर्च को हमें सेकना है। इसमें हमें कोई घी, रिफाइंड, कोई भी किसी तरह का भी ऑयल यूज़ नहीं करना। बिना ऑयल के ही हमें इसे सेकना है लो फ्लेम पर। इसे चलाते ही रहना है हमें, ताकि ये अच्छे से सिक करके तैयार हो जाए। लौंग काली मिर्च दोनों ही चटकने लगी है, यानी कि ये अच्छे से भून करके तैयार हो गई है। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये कितनी बढ़िया तरीके से भून करके तैयार हो गई हैं। इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब इसका हम कूट करके एक पाउडर तैयार कर लेंगे। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हो तो इसे आप मिक्सर में भी पीस सकते हो। ये मैंने थोड़ा ही बनाया है, इसीलिए मैं इसे कूट कर पीस बारीक कर लूँगी। पीस करके तैयार हो गया है। अब मैं अदरक को कद्दूकस करूँगी। इसके रस निकालने के लिए कद्दूकस करके रस बहुत अच्छी तरह से निकल जाता है। इसके लिए मैं एक साफ़ धुला हुआ कॉटन का कपड़ा यूज़ करूँगी। इसमें मैं कद्दूकस करा हुआ अदरक डाल दूँगी। अब इसे अच्छी तरह से फोल्ड कर करके और इसे टाइट करके मैं इसका रस निकाल लूँगी। अच्छी तरह से रस को निकाल लूँगी। काफ़ी मात्रा में हमारा रस निकल जाता है ज़रा से ही अदरक में। अब मैं आपको बता देती हूँ कि हमें कितनी यूज़ करनी है। ये हम अगर किसी बड़े को देनी है तो हम 4 चुटकी देंगे। अगर हम किसी बच्चे को देंगे तो हमें 1 चुटकी ही देनी है। ये मैंने 4 चुटकी कर ली है। अब मैं बच्चे के लिए बना रही हूँ तो मैं 1 चुटकी का यूज़ करूँगी। एक चम्मच शहद लूँगी मैं। एक चुटकी हल्दी पाउडर, 1 चुटकी नमक, आधा चम्मच अदरक का रस, इन सारी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से
मिक्स कर लूँगी। ये हमारी रेमेडी बनकर के तैयार हो गई है। इसे आप यूज़ कर के देखिए, आपको एक बार में ही इसका फ़र्क नज़र आने लगेगा। ये बहुत बढ़िया रेमेडी है, खांसी जुकाम में बहुत जल्द आराम करती है। आप इसी तरीके से बनाइए और यूज़ करके देखिए, आपको एक ही टाइम लेने में आराम हो जाएगा। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।